हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय गुप्ता। मेरे यूट्यूब चैनल विजी टेक विजन पे आप लोगों का स्वागत है। आज हम फ्रेंड्स एक ऐसे एप्लीकेशन की बात करेंगे जो मोबाइल के स्पीकर को आप सीधा एम्पलीफायर बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक करना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड, और पास में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा फ्रेंड, जिसके लिए प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाते हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे सर्च करना है फ्रेंड सुपर वॉल्यूम। ये देखिए फ्रेंड, सुपर वॉल्यूम बूस्टर, इस पर क्लिक करना है फ्रेंड्स। ये 1 नंबर पे ही आ गया फ्रेंड्स, सुपर वॉल्यूम बूस्टर। इसको ओपन करना है फ्रेंड्स। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है, आप लोग को इंस्टॉल करना पड़ेगा। मेरे पास इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग इंस्टॉल कर लीजिएगा। चलिए मैं इसका रिव्यू दिखा देता हूँ आप लोग को। पहले मैं आप लोगों को यूट्यूब का आवाज़ दिखा देता हूँ, मेरे मोबाइल का आवाज़ किस तरह है। अभी कोई चीज़ मैं ओपन कर लेता हूँ एक। हेलो वेलकम, मैं हूं तौसीफ और आप देख रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी 60% का आवाज़ है फ्रेंड्स। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि ये ब्लैक बैकग्राउंड है। अब ये फ्रेंड्स, मैं अब सुपर बूस्टर को ऑन करता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए ऐप, ये ऐप है फ्रेंड्स सुपर। अब इसका फ्रेंड्स मैं बूस्ट इतना बढ़ा देता हूँ फ्रेंड्स। अब आवाज़ 50% है फ्रेंड्स। अब इसको मिनिमाइज कर देते हैं। अब वही वीडियो मैं फ्रेंड्स दोबारा प्ले करता हूँ फ्रेंड्स। अब इसकी आवाज़ देखिएगा फ्रेंड्स। अगर हमें इसका कलर चेंज करके व्हाइट करना हो तो हम लोग कैसे करेंगे, या फिर इसकी बैकग्राउंड में हमें इसका बूस्ट आप और भी बढ़ा सकते हैं फ्रेंड्स, जितना मर्जी बढ़ा सकते हैं फ्रेंड्स। इतना आप मेरे हिसाब से आप इतना रखिए तो बहुत है। 50% से आप ज़्यादा आवाज़ बढ़ा ही नहीं सकते। यहाँ तक कि आप ब्लूटूथ स्पीकर भी अटैच करेंगे तो उसके साथ भी आप बूस्ट कर सकते हैं। स्पीकर के साथ आप 100% वॉल्यूम कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मोबाइल के साथ आप